बंगाल की खाड़ी में बना नया लो प्रेशर अब मानसून की बारिश का पैटर्न बदल सकता है। सबसे पहले समझते हैं कि यह सिस्टम बना कहाँ है। आईएमडी के अनुसार यह लो प्रेशर उत्तर पश्चिम बंगाल की खाड़ी और उत्तरी उड़ीसा पश्चिम बंगाल तट के पास मौजूद है। अब सवाल है कि इसका असर कहाँ देखने को मिलेगा। इसके प्रभाव से उड़ीसा, पश्चिम बंगाल, बिहार और पूर्वोत्तर भारत में अगले कुछ दिनों में बारिश की गतिविधियां बढ़ने की संभावना है। इसके बाद महत्वपूर्ण बात यह है कि यह सिर्फ एक सिस्टम का असर नहीं है। मानसून ट्रफ और दूसरे मौसम सिस्टम भी इस बारिश के पैटर्न को प्रभावित कर रहे हैं। लेकिन यहाँ एक और चीज़ ध्यान देने वाली है कि इस सिस्टम की दिशा और मजबूती तय करेगी कि आने वाले दिनों में बारिश का असर कितना बढ़ता है।